अगर आपको अपने वीडियो एडिटिंग में चार चांद लगाना है तो जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है वो होता है साउंड इफेक्ट। आप जितना वेरिएशन वाले साउंड इफेक्ट को अपने वीडियो एडिटिंग में इस्तेमाल करोगे, आपका वीडियो उतना ही दम तगड़ा होगा, उतना ही टॉप नॉच लेवल पे जाएगा। बट होता क्या है यार कि बहुत सारे जो वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है उसके अंदर एक लिमिटेड अमाउंट ऑफ साउंड इफेक्ट होता है। बहुत ज़्यादा वेरिएशन वाले साउंड इफेक्ट नहीं देखने को मिलेंगे, इतना ज़्यादा डाइवर्स नहीं रहता है। लोग परेशान होते हैं कि अरे यार मेरे पास ये वाला साउंड इफेक्ट, मेरे पास ये वाला साउंड इफेक्ट मेरे को चाहिए, मेरे को मिल नहीं रहा है। तो आपको ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैं आपको 3 ऐसा वेबसाइट बताऊंगा जहाँ पे आपको एक से एक वेरिएशन वाले साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे।